Amrit bhai, you may start. Yeah, thank you. Hello, everyone. Nice to see the roaring spirit of each and everyone who had joined us to utilize the time available to us in the situation for self-growth. Your commitment towards self-development is indeed commendable. As you are aware, we at KCF have been persistently trying to explore from multiple perspectives the implications that the pandemic has brought with it, right from the psychological impact of the pandemic to the impact it has brought on macro and micro economy. We have tried to keep our members as informed and educated as possible, thus enabling all of us to navigate our business in the best possible direction in these uncertain times. I would like to further reiterate the vision and the mission of KCF being met to the best right from the inception to this 25th year of empowering the change, which is indeed the highest need of the hour. And thus, KCF has decided to waive off the membership fees until December 2020. And all of you are requested to join KCF as member and truly be empowered to thrive through the change. Fortunately, today we have an excellent speaker, Dr. Mr. Milind Agarwal, to further expand on the foreseen technological advancement that are likely to bring a methodological transformation in the way we used to function in our business and daily life. Say, for an example, we never thought of conducting a KCF seminar via Zoom, and which is also the highest downloaded app. In last 30 days, more than 30 crore people have downloaded, and unbelievable, even Microsoft and all these other giants have surprised to see this great success of Zoom, in spite of having the backlash on the pirating or other ideas. Now, I'll tell you the brief about Mr. Milind. He has graced by his presence and in his past as well as. He has diverse and profound experience as a successful entrepreneur, teacher, and philosopher who significantly left marks in the field of digitalization, automation, marketing, and applied philosophy. As a founder and CEO, QuickWork Technologies, he is a leading young team of engineers and marketers who are building an integration and automation platform with a mission to democratize automation by making automation accessible to millions of individuals and businesses. Prior to QuickWork, he co-founded GupSup Technologies, which has become India's one of the largest mobile messaging company. Combined with this experience of managing his family business of transportation and logistics for 12 years, he has in total 25 years of business experience. Milind has done his bachelor in engineering from MIT Manipal, MBA from Michigan State University, USA, and PhD from Bombay University with his doctorate on the subject. Unbelievable, I'm surprised to say, on doctorate on Srimad Bhagavad Gita, search and application values to management. He has taught entrepreneurship and sales as a visiting faculty at various management institutes in Mumbai and continues to teach Indian philosophy at the Mumbai University. He mentors technology startups, SME, in adoption of automation to make businesses more efficient and effective. His book, Doing Business in Emerging Markets, Entry Negotiation Strategies, written with a reputed international co-authors, was published by Sage Publication 2002. I really appreciate and having a great, wonderful experience today when Milind Agarwal is once again sharing dais with us. So I request Milind Agarwal to go ahead and present yourself to the best with the all KCF and to the roaring spirit of all our members. Thank you very much. Thank you.
please, Milit, you can go ahead. Thank you, Amrit bhai. Yeah. मेरे प्यारे कच्छ कॉर्पोरेट फोरम के साथियों एंड ऑल माय फ्रेंड्स हु आर अटेंडिंग दिस वेबिनार फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, तो मैंने ये निर्णय लिया था कि मैं हिंदी और इंग्लिश की मिश्रित भाषा में ये वेबिनार कंडक्ट करूंगा. और एंड बिफोर आई बिगिन आई वांटेड टू शेयर व्हाई आई एम सो फॉन्ड ऑफ कच्छ कॉर्पोरेट फोरम. वेरी फ्यू ऑफ यू माइट नो दैट माई फर्स्ट प्रोग्राम, द फर्स्ट टाइम आई स्पोक ऑन द डायस ऑफ कच्छ कॉर्पोरेट फोरम वॉज इन 2003, which is 17 years ago. And my dear friend and elder brother, Shri Ashok Bhai Shah, and all my wonderful friends, Shri Amrit Bhai Shah, Shri Ketan Ji, Shri Hiren Ji, and many other people who have been interacting with me over the last 17 years. Some of you may know that I'm grateful to Kutch for the following reason. When my father started his own company in 1978, the first contract he got was in Bhuj, Kutch. And that's the connection with Kutch my family has. All the first few thousand rupees of wealth which my father created happened through Kutch. So that's why I'm eternally grateful to that land and the wonderful people who made that happen. So I grew up on eating utni ka peda and printed bed sheets which my father used to get from Bhuj in those years. So I'm always available for Kutch, and I thank you. I wanted to thank Kutch Corporate Forum, all the office bearers and the committee members for giving me this invitation to address all of you again. Okay, so now I will start my journey on taking you through the crystal ball gazing session, technology beyond 2020. Okay. Is my screen visible to all of you? No, sir. Okay, is it visible? Yes. Yes. Okay, thank you. So welcome to the journey of looking at technology beyond 2020. आज हम एक काल्पनिक यात्रा पे निकलेंगे ये सोचते हुए कि टेक्नोलॉजी इस वर्ष के बाद कैसी दिखाई देगी और कैसा चित्र बनेगा और कैसे हम उसका सदुपयोग कर पाएंगे अपने जीवन अपने व्यापार को बेहतर बनाने के. Before I begin, it is my duty to bring to your notice this disclaimer that this document is to be used for free training and discussion purposes only, and it is not for commercial sale. All brands' copyrights are owned by respective owners, and copyright attribution has been mentioned where known or available. So let's start. Technology has become overwhelming. Technology mein itni sari baatein agar humko sunai deti hai, aap screen pe dekhenge. Artificial intelligence, big data, machine learning, deep learning, robotics, fintech, chatbots, startups, IIoT. हम लोग बड़े कंफ्यूज से हो जाते हैं कि भाई हम कौन सी टेक्नोलॉजी को समझे पढ़े, कौन सी टेक्नोलॉजी हमारे लिए युक्तिक संगत है तर्क संगत है जो हमारे व्यापार में काम आए. और हम कुछ समझ के भी अनबूझे से रह जाते हैं कि ये टेक्नोलॉजी हमारे काम की है कि नहीं है. और कई बार हमको मन में एक ये भय लगता है कि हम कहीं पीछे नहीं रह जाएं. सारी दुनिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कर रही है भाई, मैं तो अपना व्यापार चला रहा हूँ, कहीं मैं नेचुरली इंटेलिजेंट लेके मूर्ख नहीं रह जाऊं. तो ये सारा भय का निराकरण आज हम करेंगे और मैं आपको इस यात्रा पे लेके चलूंगा. टेक्नोलॉजी हमारे लिए बनाई गई है, न कि हम टेक्नोलॉजी के लिए. तो ये बात हमें हमेशा सदैव याद रखनी चाहिए और हमको इसी सोच के साथ आगे बढ़ना चाहिए. टेक्नोलॉजी में क्या होगा सबसे पहला चेंज, ये मेरी कल्पना है. कुछ लोग इसमें शायद अग्री करेंगे नहीं करेंगे, ये कोई विवाद का विषय नहीं है, ये मेरी समझ है. तो जो मेरी समझ है मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ. सबसे पहला परिवर्तन क्या आएगा, इमर्जेंस ऑफ स्पेशलिस्ट एप्स. जैसे हम लोग के डॉक्टर होते हैं, हम जाते हैं जनरल फिजिशियन फैमिली डॉक्टर MBBS हुआ करते थे, उसके बाद ये प्रचलन MBBS डॉक्टर का खत्म हो गया, हम लोग MD के पास जाने लगे. फिर MD का प्रचलन खत्म हो गया, बोलते हैं हमको सुपर स्पेशलिस्ट के पास जाना है. भाई मैंने तो ऐसे भी डॉक्टर्स को मेरे जानता हूँ मेरे परिवार में जो कहते हैं कि हमने कार्डियोलॉजी किया, फिर पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजी किया, उसके बाद नियोनेटल कार्डियोलॉजी किया. नियोनेटल मतलब वो सिर्फ 4 महीने से 6 महीने के बच्चों का हार्ट का प्रॉब्लम स्टडी करती हैं वो जो डॉक्टर है मेरे परिवार में. तो आप सोच सकते हैं कि स्पेशलाइजेशन किस गति से आगे बढ़ रहा है,
वही फेनोमेनन एप्लीकेशंस में भी आ गया है. सो क्या ऑब्जर्वेशन है लोगों का कि हम सब अपने अपने ऑफिस में, कोई तो कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम, अकाउंटिंग वगैरह का कोई ना कोई सॉफ्टवेयर यूज करते हैं. एक स्वाभाविक प्रश्न आएगा हमारे मन में कि भाई हम तो यूज कर रहे हैं सॉफ्टवेयर, अब क्या होने वाला है, कुछ नया होने वाला है क्या, 2020 के बाद क्या बदल सकता है, और मैं तो कंफर्टेबल हूं, मेरा तो चल ही रहा है सॉफ्टवेयर, कुछ करना चाहिए क्या मुझे परिवर्तन. तो उसका उत्तर ये है कि स्पेशलिस्ट ऐप अभी आने लगे हैं बाजार में और ये आपको बहुत शक्तिशाली बना सकते हैं, आपकी आपकी कार्य क्षमता को बढ़ा सकते हैं, एफिशिएंसी इफेक्टिवनेस बढ़ा सकते हैं आपकी और आपके व्यापार की, तो इससे आपको फायदा होगा. तो आपको स्पेशलिस्ट ऐप का कैसे ये फेनोमेन चालू हुआ, ये कैसे आया ये सोच पूरे मार्केट में, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ. तो याद रखिए, फर्स्ट चेंज जो मेरा प्रिडिक्शन है, इमर्जेंस ऑफ स्पेशलिस्ट ऐप्स, और ये होने लगा है ऑलरेडी. तो हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट का जो सॉफ्टवेयर होता है आपके कुछ लोगों की कंपनीज में होगा, अलग अलग बहुत सारे सॉफ्टवेयर वेंडर्स हैं, बड़ी कंपनीज भी हैं, ओरेकल जैसी जो ह्यूमन रिसोर्स का पूरा सिस्टम बेचती है और बनाती और बेचती है, और छोटे छोटे कई कंपनीज हैं पूरी बम्बई में, गुजरात में, इंडिया में, जो अलग अलग प्रकार का बेचती है. तो एज ए उदाहरण के तौर पर मैं ह्यूमन रिसोर्स का सॉफ्टवेयर का आपको यात्रा पर लेके चलता हूँ. तो 2019 तक ये कैसे था ह्यूमन रिसोर्स का, तो आप देखेंगे कि शुरू में 1995 में फॉर्म्स ऑटोमेशन, सिर्फ फॉर्म आते थे, हम लोग भर देते थे, फिर वो फॉर्म आगे प्रोसेस होते थे. फिर गूगल आया 1998 में, उसके बाद इंटीग्रेटेड टैलेंट मैनेजमेंट की तरफ ये आगे बढ़ा, एवोल्यूशन हुआ इसका. फिर ये क्लाउड HCM की तरफ आगे बढ़ा, ह्यूमन रिसोर्सेज का सारा मामला. फिर नई कंपनीज आ गई क्लाउड HCM में, तो वर्कडे, SAP, ओरेकल, काफ़ी लोगों को इस सेशन में पता होगा ये सब कंपनियों के नाम. फिर अभी पिछले कुछ वर्षों में नई टाइप की कंपनीज आई, सर्विस नाउ, जो सब चीज़ें अपने फीचर बना के प्रस्तुत करती हैं और एक ही सॉफ्टवेयर में आपको सब कुछ मिल जाता है. लेकिन ये 2019 तक की कहानी है, अब 2020 है और हम ऑलरेडी मई महीने में आ चुके हैं. तो अब क्या हो रहा है, अब पिछले कुछ वर्षों में ये लैंडस्केप चेंज होने लगा. अब क्या होने लगा, ये HR का सिर्फ एक हिस्सा मैं आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे, टैलेंट एक्विजिशन. अभी आप देखिए इसमें छोटे छोटे हिस्से, एक तो स्पेशलाइजेशन, उसमें भी सुपर स्पेशलाइजेशन, सोर्सिंग उसके लिए 25 ऐप अवेलेबल है, टैलेंट रिलेशनशिप मैनेजमेंट उसके 25 ऐप अवेलेबल है, टैलेंट असेसमेंट उसके 25 ऐप अवेलेबल है, एप्लीकेंट ट्रैकिंग सिस्टम उसके 200 ऐप अवेलेबल है. और ये क्यों बन रहे हैं ऐप वो मैं आपको आगे बताता हूँ, पर कहने का तात्पर्य ये है कि स्पेशलाइजेशन एंड सुपर स्पेशलाइजेशन ऑफ एप्लीकेशंस इज इमर्जिंग एंड दिस विल कैरी ऑन आफ्टर 2020. टैलेंट मैनेजमेंट आप देखिए कितने सारे एप्लीकेशन है, छोटे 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 प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, HR कोर एडमिनिस्ट्रेशन, HRMS, HR एनालिटिक्स. सिर्फ मैं HR का ही आपको बता रहा हूँ, और एक कंपनी में तो CRM होता है, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर होता है, ERP होता है, पर आपको उदाहरण के तौर पर मैं बताया मैंने, और आप देखकर आपको पता भी नहीं होगा काफी लोगों को कि इतने सारे सॉल्यूशंस और एप्लीकेशंस अवेलेबल हैं. तो अगर आप ये देखेंगे HR जैसा लैंडस्केप आपको दिखाया मैंने, अगर आप कोई भी लैंडस्केप ढूंढे गूगल पे, मार्केटिंग टेक्नोलॉजी लैंडस्केप, फिनटेक लैंडस्केप, लीगल टेक लैंडस्केप, एडुटेक लैंडस्केप, सब जगह आपको यही टाइप की चीजें दिखाई देंगी. तो इसका तात्पर्य यह है कि स्पेशलिस्ट ऐप, जैसे हमारे डॉक्टर होते हैं, जैसे जो डॉक्टर होते हैं हमारे, वो डॉक्टर्स की तरह ये ऐप्स भी हमारे बाजार में अभी आएंगे, आना शुरू हो गए हैं और आते जाएंगे. तो क्या करते हैं स्पेशलिस्ट ऐप, एक ही चीज़ करते हैं लेकिन बहुत बेहतरीन तरीके से करते हैं. दे डू वन थिंग ओनली बट दे डू इट रियली वेल. मैंने जैसे आपको दिखाया स्लाइड में कि कोई भी आप एक एरिया लीजिए, टैलेंट मैनेजमेंट में परफॉर्मेंस सक्सेशन एंड करियर पाथ, एक एक सिंगल एरिया, लेकिन ये बहुत बेहतरीन तरीके से करेंगे उसको सॉल्व. तो दे डू वन थिंग ओनली बट दे डू इट रियली वेल. उनका जो डिजाइन की जो सोच होती है उस कंपनियों को जो बनाते हैं, जो एंटरप्रेन्योर, जो प्रोडक्ट मैनेजर होते हैं, वो अच्छा अनुभव देना चाहते हैं. तो यूजर एक्सपीरियंस, अभी ये जो दशक है, ये जो मिलेनियल जनरेशन का जो यंगस्टर्स हैं, इनको एक्सपीरियंस चाहिए. वे कहते हैं हमको अच्छा एक्सपीरियंस दो, आप अनुभव दो तो ही हम लेंगे. ये बड़ा जिद्दी जनरेशन है, बड़ा डिमांडिंग जनरेशन है, इनको घटिया प्रोडक्ट, घटिया एक्सपीरियंस नहीं चाहिए.
वो चाहते हैं हमको बेहतरीन एक्सपीरियंस दीजिए, तो ये डिजाइन में उनको डालना पड़ता है। सोचिए ये क्लाउड पे रहते हैं SaaS फॉर्मेट में, सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस फॉर्मेट में, इनका इनको आप ट्राई कर सकते हैं बहुत आसानी से, जाके अपना अकाउंट खोलिए फ्री अकाउंट और स्टार्ट कर दीजिए ट्राई करना। कोई आपको रिस्क नहीं है इसमें, कोई खतरा नहीं है करने में। और मोस्ट ऑफ दीज कंपनीज दे ऑफर ट्रांसपेरेंट प्राइसिंग, उनका प्राइसिंग पेज होता है वहाँ जाइए, वो लिख देंगे $100, $50, $500, क्या फीचर्स मिलेंगे, बड़ा साफ सुथरा माहौल रहता है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं रहता। तो ये इमर्जेंस ऑफ स्पेशलिस्ट एप्स 2020 से अभी शुरू हो चुका है और ये आते जाएगा। तो आपको ध्यान में रखना है कि आपके पास बहुत सारे उपाय और ऑप्शंस हैं, आपकी कोई भी बिजनेस प्रॉब्लम है उसमें आपको स्पेशलिस्ट एप्स बहुत बहुत ही उसमें संख्या में मिल जाएंगे। अब हम चलते हैं नेक्स्ट शिफ्ट पे, शिफ्ट फ्रॉम ऑन प्रीमाइस टू ऑन क्लाउड। तो अगर आप किसी भी बड़ी कंपनी के चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर से पिछले साल या 2018 में बात करते तो हमेशा आपको ये दो शब्द कहता कि ऑन प्रीमाइस या ऑन क्लाउड। और उनकी उनकी जो सोच ये थी कि भाई हमारी कंपनी की जानकारी, इंफॉर्मेशन, नॉलेज बड़ा कॉन्फिडेंशियल है, ऑन प्रीमाइस मतलब हम अपने ही प्रीमाइसिस में कंप्यूटर रखेंगे और उसी में सब डेटा रखेंगे, हम बाहर इसको कनेक्शन नहीं होने देंगे, नहीं तो कोई डेटा चुरा लेगा। क्या उनका भय और उनकी आशंका तर्कसंगत है? द आंसर इज यस, उनका सही रीजन था ऑन प्रीमाइस पे रखना वो सब। लेकिन अब ये परिवर्तन आ गया है कि उनको ऑन क्लाउड पे आना पड़ेगा, और वो क्यों पड़ेगा? इन सब कारणों की वजह से। सो हमने ऑब्जर्वेशन क्या किया है, COVID-19 जो हुआ उसकी वजह से इट हैज कंपेल्ड कंपनीज टू अलाउ रिमोट वर्क और वर्क फ्रॉम होम। और हमको ये भी नहीं पता ये COVID-19 कब तक चलेगा, लेकिन ये पता है कि अभी रिमोट वर्क और वर्क फ्रॉम होम एक सच्चाई बन चुकी है और बहुत सारी कंपनियां रिमोट वर्क और वर्क फ्रॉम होम को परमानेंटली अपने कॉर्पोरेट कंपनी कल्चर का हिस्सा बना देंगे। इनफैक्ट TCS का मैंने आर्टिकल पढ़ा, टाटा कंसल्टिंग सर्विसेज का, कंसल्टेंसी सर्विसेज का, कि वो अपना 95% वर्क फोर्स अगले 3 साल में वर्क फ्रॉम होम या रिमोट वर्क करने के लिए सक्षम बना देगा। तो उनके ऑफिस में आने जाने का कम्यूटिंग, बिल्डिंग का खर्चा, उनके AC का बिल, इलेक्ट्रिक का बिल, ये सब चीज़ें खत्म हो जाएंगी और लोग घर से आराम से अपना काम कर सकेंगे। तो ये सारी चीज़ें ये डिटरमिन कर रही है ये शिफ्ट। अभी अगर हमारे एम्प्लॉयज़ वर्क फ्रॉम होम करेंगे तो हमको उनको एप्लीकेशन तो देने पड़ेंगे उनके हाथ में, तो एप्लीकेशन सिर्फ क्लाउड के जरिए दिए जा सकते हैं। आपके ऑफिस में आप प्रीमाइसिस पे रख के नहीं दे पाएंगे, तो आपको धीरे धीरे सारे सिस्टम एप्लीकेशन ऑन प्रीमाइस से ऑन क्लाउड पे लाने पड़ेंगे। तो ये परिवर्तन आएगा। और ये जो मैंने कारण बताया आपको कि ऑन क्लाउड पे आने के साथ साथ ये भी सारी चीजें होंगी, रिमोट एम्प्लॉयज आपके कंपनी के सारे सिस्टम क्लाउड से वो कर पाएंगे, एक्सेस कर पाएंगे, उस पर काम कर पाएंगे। कम्युनिकेशन के लिए बेटर एप्स इमर्ज होंगे, जैसे जूम है, आज हम जूम पे प्रेजेंट कर रहे हैं। जूम मेरे ख्याल से 2 साल पहले इतना अच्छा क्वालिटी का वेबिनार नहीं दे पाता, पर आज दे रहा है वेबिनार इतने अच्छे क्वालिटी का, आप सब सुन पा रहे हैं मुझे। स्पेशलिस्ट एप्स जैसे कि मैंने पहला एप्लीकेशन, पहला चेंज आपको बताया, उसमें भी रिमोट एंड वर्चुअल कोलैबोरेशन। सी कोलैबोरेशन एक बहुत बड़ा शब्द है, ये सहयोग कहिए उसको या विनियोग कहिए या जो भी आपको उसका तात्पर्य आप समझते हैं। देखिए अगर आज पूरी टीम एक ही व्हाइट बोर्ड पे काम कर पाएगी रिमोटली तभी कुछ कोलैबोरेशन हो पाएगा, नहीं तो सब अपने अपने अलग अलग अपने लैपटॉप पे काम करेंगे, कोलैबोरेशन नहीं हो पाएगा। तो इसके नए नए स्पेशलिस्ट ऐप्स बनते जा रहे हैं, मैंने एक दो ऐप्स ट्राई भी किए, बहुत ही बेहतरीन है और ये और अच्छे क्वालिटी का बनता जाएगा आगे। चौथा कारण ये है इस शिफ्ट का कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर अभी COVID-19 के टाइम थोड़ा रिस्क एवर्स हो गए हैं। अगर आप उनको जाके बोलेंगे कि भाई 2 करोड़ का आप नया सॉफ्टवेयर खरीद लो, तो वो कहेंगे कि भाई मैं थोड़ा देखूंगा, रुक के थोड़ा सोच विचार करके करूंगा, तो वो मना ही कर देंगे आपको। शायद आप कैपिटल एक्सपेंडिचर का कोई प्रपोजल लेके जाते हैं उनके पास, लेकिन अगर आप जाते हैं और कहते हैं कि भाई सर आप सिर्फ ये 20,000 रुपये महीने का सॉफ्टवेयर है क्लाउड पे, सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस, क्या मैं ये ले सकता हूँ, तो कह देंगे ये ले लो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बिकॉज कोई भी कंपनी में फाइनेंशियल मैटर मायने रखता है, वो भी इस समय में जहाँ पर एक एक पैसा बहुत केयरफुली हर कंपनी को कंजर्व करना चाहिए, चाहे वो कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है, कैश रिच है,
नहीं है तो भी समय ऐसा है कि कैश कंजर्व करिए, सोच समझ के खर्च करिए और घबराइए मत। ये सिचुएशन बहुत बढ़िया है, ये हमको रीबूट करने का, फिर से सोच विचार करके अपनी स्ट्रैटेजी रीसेट करने का एक मौका दे रहा है। तो केपेक्स और ओपेक्स, ये डिस्टिंक्शन आएगा चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर्स या फाइनेंस हेड्स के मन में और वो डिटरमिन करेगा कि वो आपको कहेंगे आप ऑन क्लाउड सैस एप्लीकेशन ले लो। 5G अभी बाहर के विदेशों में तो आ चुकी है, जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, इंडिया में भी आ जाएगी जल्दी। और इससे क्या होगा, हमारा डेटा कनेक्शन, डेटा बैंडविड्थ बहुत बेहतरीन हो जाएगा, बहुत फास्ट काम चलेगा हमारा। और क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर्स जैसे गूगल है या अमेजॉन है या माइक्रोसॉफ्ट है, ये क्योंकि लोगों को आशंका, वो शुरू की आशंका यही है कि ऑन प्रीमाइस पे सिक्योरिटी नहीं है, हमारी जानकारी कोई हैक कर सकता है, कोई चुरा सकता है, तो वो बहुत पैसा अभी इन्वेस्ट करेंगे, अपने बेस्ट साइंटिस्ट डाल देंगे। देखिए जूम सॉफ्टवेयर के बारे में लोगों को मन में अभी भी आशंका है कि सिक्योरिटी इसकी कोई वीक है, कमजोर है सिक्योरिटी। तो हम आशंका के प्रति आंख नहीं मिच सकते, उसका हमको समाधान करना होता है। तो ये बड़ी बड़ी कंपनियां जो है उनके साइंटिस्ट वैज्ञानिक काम कर रहे हैं दिन रात कि ये क्लाउड पे अगर हम काम करेंगे, अगर करोड़ों लोग काम करेंगे तो कैसे उसमें सिक्योरिटी रहे और हर एक व्यक्ति चाहे एम्प्लॉई हो या कस्टमर हो उसके डेटा की प्राइवेसी, जो मेरा डेटा है, मेरा वो अधिकार है कि मैं मेरा डेटा किसी को शेयर करूं कि नहीं करूं, वो मेरी प्राइवेसी राइट है, तो उसको सेफगार्ड करें। तो सेकेंड चेंज जो आएगा 2020 में, जो अगेन आना शुरू हो चुका है कुछ हद तक और ये होते जाएगा, है कि ऑन क्लाउड सैस एप्लीकेशन पॉपुलर होते जाएंगे। तीसरा जो चेंज आएगा वो है 3 IKE। सो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, ये बड़ा शब्द है जो पिछले 3-4 साल से बड़ा पॉपुलर हो गया। आप कोई भी मैनेजमेंट लिटरेचर, कोई भी कंसल्टिंग कंपनी का आप लिटरेचर उठा के पढ़ लीजिए, कोई भी CXO का वक्तव्य पढ़ लीजिए, इंटरव्यू, राउंड टेबल, पॉडकास्ट, वो कहेंगे डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन मतलब एक यात्रा कि हम अपने कंपनी को डिजिटल पथ पे ले चलें। तो ये यात्रा तो लोगों के मन में आ गई 3-4 साल पहले या कुछ और समय से पहले, लेकिन ये 3 IKE जो है इसके, जो कि है ऑटोमेशन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और एनालिटिक्स, ये हम सुनाई दे रही है हमको ये बातें। अब प्रश्न ये उठता है कि मेरा तो छोटा सा व्यापार है भाई, मैं तो इतना बड़ा ना तो समझता ना समझती ये टेक्नोलॉजी क्या होता है, AI, ऑटोमेशन, एनालिटिक्स, क्या मेरे लिए भी ये सदुपयोगी है, मेरे किसी काम का है ये, क्या मैं भी इसका लाभ उठा पाऊंगा? तो ये प्रश्न स्वाभाविक है और बिल्कुल युक्ति संगत है किसी भी व्यक्ति के मन में आना। तो इसका उत्तर है यस, हाँ, आप बिल्कुल इसका आप लाभ आपको मिलेगा, आप लाभ उठाएंगे और भी लोगों को लाभ पहुंचाएंगे, क्योंकि जो स्पेशलिस्ट, सुपर स्पेशलिस्ट ऐप जो बन रहे हैं, जैसे मैंने आपको HR ह्यूमन रिसोर्स का एग्जाम्पल दिया, वैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और एनालिटिक्स में भी बनते जा रहे हैं, और इन सबको धीरे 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 इतना आसान हो जाएगा इनको यूज करना कि हर एक व्यापारी इनका फायदा उठा पाएगा। और ऑटोमेशन जो तीसरा इक्का है, वो इन दोनों को आपस में कनेक्ट करके आपको इनका फायदा उठाने में मदद करेगा। तो ये 3 IKE जो है, 3 ACs ऑफ डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, इसका लाभ सबको होगा, न कि सिर्फ बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी को, ये घर घर में इसका लाभ आपको दिखाई देने लगेगा। हमारे बच्चे भी छोटे छोटे ऐप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज करके बनाने लगेंगे, तो ये आपको परिवर्तन दिखेगा सन 2020 में, अब दो ईयर 2020 के बाद। काफी लोगों को ये लगता है, बड़ा विचित्र लगता है ऐसे सोच के, लेकिन अगर हम सोचें 1980 में हमने कल्पना भी नहीं की थी कि हमारे जेब में हम एक कंप्यूटर रख के चलेंगे। आज हम जो मोबाइल फोन समझते हैं, इट इज मच मोर पावरफुल देन द डेस्कटॉप वी हैड इन 1980s। तो इतना बड़ा कंप्यूटर हम लेके चलते हैं, सब लोग ने सीख लिया, सब लोग व्हाट्सएप जैसा मैसेजिंग एप्लीकेशन चला लेते हैं, एक्सेल चला लेते हैं, जूम चला लेते हैं, तो ये भी कोई बड़ी बात नहीं है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और एनालिटिक्स से कोई भी किसी को भी भयभीत होने की जरूरत नहीं है, ये भी दूसरी टेक्नोलॉजी की तरह, ये भी एक टेक्नोलॉजी है जो कि काम की है और इसका लाभ उठाना हमें भी, हम सबको इसका लाभ मिलेगा। तो ये क्यों होगा? ये इसलिए होगा कि जिस गति से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, मशीन लर्निंग बढ़ता जा रहा है, धीरे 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 हमारे व्यापार में ये अपनी एंट्री प्रवेश कर लेगा और ये इसका अभिन्न हिस्सा बन जाएगा। तो हम चाहे या ना चाहे,
पर ये होता जाएगा. एनालिटिक्स, एनालिटिक्स मतलब विश्लेषण, तत्व विवेचन. एनालिटिक्स को विश्लेषण कहिए या तत्व विवेचन. ये क्यों हमारे लिए जरूरी हो गया है कि अभी लोगों को समझ में आने लग गया है कि जो डेटा, जो जानकारी हमारे बिजनेस करते समय हमने जनरेट किया है, उस डेटा को अगर हम अच्छी तरह से विश्लेषण करें तो हमको ऐसी चीजें पता चलेंगी जो शायद हमारा मानव मन कल्पना नहीं कर सकता. और इसका अगर आपको पावरफुल उदाहरण चाहिए तो सबसे अच्छा उदाहरण एआई एनालिटिक्स का मिलता है हेल्थ केयर इंडस्ट्री में. हालांकि ये डायरेक्टली एसएमई बिजनेस या हमारे रोजमर्रा के जीवन में उपयोगी शायद नहीं लगे हमें, पर उसका एग्जाम्पल बहुत अमेजिंग है कि एक्सरे, अगर हम एक्सरे एक रेडियोलॉजिस्ट को दिखाते हैं या वो एक्सरे अगर हम एक एआई एनालिटिक्स इंजन में फीड कर देते हैं, जो एआई एनालिटिक्स इंजन है 90% कॉन्फिडेंस के साथ बता देगा कि माइक्रो फ्रैक्चर है, उसको हेयरलाइन फ्रैक्चर है, जबकि रेडियोलॉजिस्ट सिर्फ 60% या 65% के कॉन्फिडेंस से बता पाता है. दूसरा उदाहरण ये है कि एक छोटा नवजात शिशु, उसका वजन करना होता है, तो अभी एआई के बल पे आप सिर्फ फोटो खींचे उस बच्चे का, उसके शरीर के नाप लेकर के वो उसका वजन जो है 95% एक्यूरेसी से पता पाता है. आप सोचिए इसका पावर. आज बिहार या उत्तर प्रदेश में कोई गांव में एक बच्चा पैदा होता है, नवजात शिशु, उसको कोई वेइंग मशीन पे रख के उसका वेट पता चलेगा. अब उसकी जरूरत नहीं है, उसे आप फोटो खींचो, उसका वेट पता चल जाता है. तो ऐसे बहुत सारे अनगिनत उदाहरण है और ये सारी टेक्नोलॉजीज हमारे हाथ में, हमारी जेब में, हमारे मोबाइल फोन पे अवेलेबल हो जाएंगी सुपर स्पेशलिस्ट या स्पेशलिस्ट ऐप के द्वारा, और ये आसानी से हम इसका उपयोग कर पाएंगे. और ऑटोमेशन, जो तीसरा कंपनी, जो तीसरा इक्का है, ऑटोमेशन कंपनीज, ये इन सब को एडॉप्शन में, इनके उपयोग में, विनियोग में, प्रयोग में सहायता करेंगी. ये एक दर्जी का काम करेंगे कि इनको बहुत सुंदर ढंग से आपस में स्टिचिंग करके आपको आपके हाथ में दे देंगी कि आप इनका आसानी से उपयोग कर सकें. अभी ये मैंने ये मैट्रिक्स यूज की है जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि ये भाई इतनी सारे ये बड़ी बड़ी बातें हैं, हम इसका उपयोग कहाँ करें. तो ये मैंने इसको सिंप्लीफाई करने का प्रयत्न किया है इस मैट्रिक्स में. तो इसमें दो एक्सिस है, एक लेफ्ट में जो वाई एक्सिस है उसमें है नॉलेज प्लस इफेक्टिवनेस, और नीचे है एनर्जी प्लस एफिशिएंसी. तो लो हाई मैंने ऐसे मार्क किया है. तो आप अगर देखेंगे कि जो लोग लो नॉलेज वाले हैं, लो एनर्जी वाले हैं, अगर पीपल या प्रोसेस हैं, वहाँ पर हमें ऑटोमेशन कर देना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर हमको कुछ निवेश करके कुछ मतलब नहीं है, उसमें हमको आवश्यकता नहीं है कि हम अपना टाइम, अटेंशन और एनर्जी डालें. तो वहाँ हमको ऑटोमेशन बिल्कुल यूज़ करना चाहिए जहाँ जहाँ पर संभव हो. जहाँ पर हाई नॉलेज वाले लोग हैं और एनर्जी कम है लेकिन नॉलेज अच्छा है उनको, ऐसे लोगों को, टीम मेंबर्स को हमको एनालिटिक्स ऑफर करना चाहिए ताकि वो बेटर डिसीजन ले सके. वहाँ पर हमको एनालिटिक्स रिलेटेड रिपोर्ट्स देंगे, उनको विश्लेषण करने में सहायता करेंगे तो अच्छे डिसीजन ले पाएंगे कंपनी के लिए. अब नीचे आएंगे ब्लू कलर के क्वाड्रेंट में, जहाँ पर एनर्जी ज़्यादा है लेकिन नॉलेज थोड़ी कम है, तो वो बेचारे विश्लेषण नहीं कर पाते लेकिन बहुत शक्ति है उनमें, वो काम बहुत फास्ट करते हैं. तो उधर हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द्वारा हम उनको सिंपल अलर्ट्स देते जाएंगे और साथ में नेक्स्ट स्टेप बताते जाएंगे, भाई आगे क्या करना है, आगे क्या करना है, आगे क्या करना है, ताकि उनको सोचना नहीं पड़े, वो डायरेक्टली एग्जीक्यूशन पे ही फोकस रहे और करते जाए कमांडो स्टाइल में. और सबसे ऊपर जो क्वाड्रेंट है, मान लो आप कंपनी के एंटरप्रेन्योर हो या चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हो, चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर हो, वहाँ हम आपको एग्जैक्ट डैशबोर्ड, जैसे अगर मैं एक स्पेसशिप उड़ाता हूँ तो मेरे सामने एक रियल टाइम डैशबोर्ड होना चाहिए जो मुझे पूरे स्पेसशिप और बाहर के वातावरण का की जानकारी और लेखा जोखा दिखाता रहे. तो उसके लिए दोनों टेक्नोलॉजीज का मैं समावेश करके आपको दिखा दूंगा रियल टाइम में. तो आप उस कंपनी के जहाज को या शिप को या स्पेसशिप को बहुत उत्तम तरीके से चला पाओगे. तो ये एक सिंपल एग्जांपल है कि ये सब टेक्नोलॉजीज कैसे हमारे जीवन में प्रवेश करेंगी. करना शुरू हो चुका है लेकिन 2020 के बाद और भी आपको ये दिखाई देने लगेंगी. चौथा चेंज जो आएगा, सुपर एप्स आउटसाइड चाइना. तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है वो भारत के संदर्भ में, क्योंकि बहुत बड़ी बड़ी चेंजेस आ रही है और खास करके मेरा कच्छ के व्यापारी समुदाय से ये अनुरोध है कि इसको आप जरूर स्टडी करें और अपनाएं, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी चीज होने जा रही है इंडिया में
शुरू हो चुकी है और ये होती जाएगी, हम चाहे या ना चाहे। ये तो समुद्र की लहर है, हम उसको रोक नहीं पाएंगे। सो इवन दो अ सुपर ऐप, चाइना में वीचैट नाम का एक सुपर ऐप है, वो ऐसा ऐप है जिसको कह सकते हैं कि मदर ऑफ ऑल ऐप्स। वो सारी चीजें आप एक ही ऐप में कर सकते हो। टैक्सी बुलाना है तो आप उसको उसमें चले जाओ, आपको बाल कटवाना है अपॉइंटमेंट हो जाएगा, डॉक्टर से बात करनी उसमें हो जाएगी, आपको कॉफी ऑर्डर करना है तो उसमें हो जाएगी, बैंकिंग करनी है तो उसमें हो जाएगी। तो वीचैट 4 साल पहले चाइना में आया। चाइना तो आपको पता है कि वो बड़ा प्राइवेट रखते हैं अपनी कंट्री को, वो ज़्यादा जानकारी बाहर नहीं देते। तो प्रश्न एक स्वाभाविक उठता है मन में कि हमारे कंट्री में भी सुपर ऐप आएगा क्या, कोई और देश में आया है क्या? और देशों का तो अभी पता नहीं कब आएगा, लेकिन इंडिया में आ चुका है, वो एंट्री हो गई है और वो बहुत अभी रिसेंटली हुई है। रिसेंट पार्टनरशिप अनाउंस बाय जियो प्लेटफॉर्म्स एंड फेसबुक, उन्होंने अनाउंस कर दिया है कि हम वी चैट की तरह व्हाट्सएप सुपर ऐप बनाएंगे। तो अब हम आगे चलते हैं कि ये सुपर ऐप का हमारे लिए क्या इसका इम्प्लीकेशन है और ये क्यों हो रहा है। ये तो एक चीज हमको ये ध्यान में रखनी है कि इस समय जो हमारे कस्टमर या कंज्यूमर्स हैं, ये यंग जनरेशन वाले हैं या थोड़े ओल्ड वाले भी होंगे, मिडिल एज भी, वो सब सोशल मैसेंजर पे अपना समय बिताते हैं। तो हमको अगर उनका ध्यान आकर्षित करना है अपने प्रोडक्ट सर्विसेज या उनको सपोर्ट करना है अपने बिजनेस के द्वारा, तो हमको वहीं जाना पड़ेगा जहाँ पर वो पहले से ही है। तो वहाँ कहाँ पर है पहले? वो व्हाट्सएप है। फॉर एग्जाम्पल, आप इंडिया में रहते हो, इंडियन सिटीजन हो, और आपके फ़ोन पे मेरे हिसाब से व्हाट्सएप ज़रूर पाया जाएगा अगर मैं आपका फ़ोन लेके देखूँ। क्यों? क्योंकि आप उस पर समय बिताते हो, आप दिन में 10 बार खोलते हो व्हाट्सएप। किसी का मैसेज आया क्या भाई? मुझे अपने परिवार को, अपने कंपनी के कर्मचारियों को, अपने सहयोगियों को, या और भी कोई किसी कारणवश मेरे को व्हाट्सएप खोल के उनको मैसेज मेरे को देखना पड़ता है, पढ़ना पड़ता है और मुझे भी भेजना पड़ता है। अलग अलग कंट्रीज में अलग अलग ये पॉपुलर है सोशल मैसेंजर। फेसबुक मैसेंजर भी है, लाइन है जापान में, टेलीग्राम है रशिया या ईस्टर्न यूरोपियन कंट्री में, काकाओ टॉक है कोरिया में। तो हर जगह ऐसे सोशल मैसेंजर्स पॉपुलर है, लेकिन व्हाट्सएप अभी बढ़ता जा रहा है। इंडिया में तो नंबर वन है अभी और ये बढ़ता ही जाएगा। तो कंपनियों की मजबूरी हो गई है कि भाई उसी एप्लीकेशन के पास जाओ जहाँ पर लोग सबसे ज़्यादा जिसका उपयोग कर रहे हैं। दूसरी बात, जो हमारा यंग जनरेशन है वो एक ही ऐप में रहना पसंद करता है। अगर आप कहोगे टैक्सी के लिए अलग ऐप, कॉफ़ी के लिए अलग ऐप, अगर आप आपका फ़ोन अभी इस समय भी खोल के देखें उस पर आपने 50-60 एप्लीकेशन डाउनलोड करके रखे होंगे। लेकिन आप सोचिए, आप दिन में कौन सा ऐप रोज बार बार खोलते हैं? मेरे हिसाब से व्हाट्सएप खोलते होंगे, SMS खोलते होंगे थोड़ा बहुत, या फिर शायद Gmail खोलते होंगे या ईमेल वाला। बाकी मुझे नहीं लगता आप कोई एप्लीकेशन खोलते होंगे। शायद 2-3 साल में कुछ एप्लीकेशन ऐसे होंगे एक बार डाउनलोड करने के बाद आपने टच भी नहीं किया, फिर भी वो पड़ा हुआ है आपके मोबाइल फ़ोन पे। तो ये जो जनरेशन है, इसका जो व्यवहार है, जो बिहेवियर है, आप चेंज नहीं कर पाओगे। ये जनरेशन कहता है कि भाई मैं अभी व्हाट्सएप में हूँ, मुझे परेशान मत करो, अभी मैं बाहर नहीं जाऊंगा टैक्सी ऑर्डर करने, यहीं से टैक्सी ऑर्डर करवा दो, यहीं से कॉफ़ी पिला दो, यहीं से मेरा बैंकिंग भी हो जाए, यहीं से मेरे फ्रेंड्स के साथ चैटिंग भी हो जाए। तो सब कुछ एक ही ऐप में करना चाहते हैं। तीसरी बात, माइक्रो पेमेंट्स। हमारे देश में बहुत ही, हमारे जो वैज्ञानिक जिनको मैं सलाम करता हूँ, जो बोलते हैं ना कि बहुत सस्ते दाम में रॉकेट उड़ा देते हैं और चंद्रयान तक पहुँचा देते हैं, उन्होंने एक बहुत बड़ा इनोवेशन किया है, UPI। और आप सबको पता होगा UPI इज लाइक ईमेल ID, million@ICICI। आप बस इतना सा डालो और पैसे भेजो, मेरे अकाउंट में जमा हो जाते हैं। इतना ये प्रभावशाली है UPI कि फॉरेन कंट्रीज, इवन USA इसको अपने कंट्री में अडॉप्ट करने की सोच रहा है। और ये हमारे देश का बहुत गर्व मुझे महसूस होता है कि हमारे देश के फाइनेंशियल टेक्नोलॉजिस्ट और वैज्ञानिकों ने इसकी ईजाद की, और ये बहुत काम की चीज़ है। इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये वन क्लिक में आप पैसा भेज सकते हैं। तो मान लो मैंने व्हाट्सएप पे, मुझे सिर्फ 5 रुपये की एक चीज़ खरीदनी है या किसी को 5 रुपये देने हैं, केवल UPI ID डाला, सेंड हो गया, 5 रुपया पहुँच गया उसको। और वो भी हमारे देश की सरकार ने बहुत ही एक अच्छी सोच दिखाते हुए उसको फ्री रखा है ट्रांजेक्शन फॉर up to 2,000 rupees। तो माइक्रो पेमेंट्स जिस पे हमारी पूरे देश की जनता चलती है, उसको बहुत ही आसान हो गया। चौथी बात, अभी सारे जो स्मॉल एंड मीडियम साइज एंटरप्राइजेस हैं, इनको ऑनलाइन आना होगा,
बिकॉज लोग अभी वर्क फ्रॉम होम रिमोट वर्क करेंगे, कम ट्रेवल करेंगे, शायद कम लोग बाहर निकलना पसंद करेंगे. कोविड 19 भले ही 2 महीने 4 महीने 6 महीने में चला जाए, लेकिन उसकी जो बिहेवियरल जो रेसिड्यू रहेगी, जो जो बच जाएगा जो बिहेवियर में, कि लोग कहेंगे यार मैं भीड़ भाड़ वाली फंक्शन में नहीं जाऊंगा, क्या पता कोविड लग जाए, तो भय को आप निकाल नहीं पाएंगे. हम लोग वो 1-2 साल शायद रहेगा उसकी मेमोरी हमारे बिहेवियर में, तो हम थोड़ा सा सावधान रहेंगे और रहना भी चाहिए. मेरे हिसाब से रहना भी चाहिए, कोई बुराई नहीं है. अपनी सेफ्टी और दूसरों की सेफ्टी, अपना कर्तव्य सोसाइटी के प्रति भी रहता है कि हम नहीं फैलाएं ये बीमारी कहीं और. तो वो सोच नहीं बदली होगी तो सारे बिजनेसेस को ऑनलाइन आना आवश्यक हो जाएगा. तो ये चेंज के बारे में मैं, जैसे मैंने आपको बताया, आप इसमें देखिए कि ये कितना बड़ा चेंज अभी आ रहा है. ये वेव आ रही है इंडिया में. इंडियन SMEs इंडिया में स्मॉल मीडियम साइज एंटरप्राइज और किराना स्टोर 5 करोड़ है. 5 करोड़ सबसे ज्यादा तादाद में पूरे विश्व में हमारे देश में व्यापारी है. और अब ये रिलायंस और फेसबुक, रिलायंस जियो और फेसबुक ने तो अनाउंस कर दिया भाई हम तो सुपर ऐप पे लाएंगे इन सबको, ताकि क्योंकि 30 करोड़ लोग सुपर ऐप यूज कर, ये व्हाट्सएप यूज करते हैं, तो उनके लिए नेचुरल है कि वो सुपर ऐप बनाए. सोच बहुत अच्छी है, बेहतरीन है, दोनों बड़ी कंपनी है, वो अपना प्रयत्न करेंगे कस्टमर और व्यापारियों का मन जीतने के लिए. लेकिन ये खेल ऐसा है, ये खेल के मैदान में स्पोर्ट्स है ये. और भी दूसरे कंपनी है जो कि वो भी अपनी अपनी अपना अपना वो दिखाएंगे, ताकत दिखाएंगे बाजार में कि भाई आप हमारे पास आइए. और ये तो हमारे लिए सबके लिए अच्छा है ये चीज़, क्योंकि स्मॉल मीडियम साइज एंटरप्रेन्योर किराना स्टोर वाले जो हमारे व्यापारी हैं, उनको चॉइस मिलेगी, उनको फ्रीडम मिलेगी कि जो सबसे अच्छा विश्वास योग्य, जो सबसे बेहतरीन सर्विस देगा, सबसे कम खर्चे में हमको सेवा देगा, हम उसके पास जाएंगे. या हम सबके पास भी जा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, हमारे पास फ्रीडम है. तो अमेजोन ने भी अनाउंस किया है कि हम किराना स्टोर को इनवाइट करते हैं हमारे प्लेटफॉर्म पे आए. फ्लिपकार्ट वॉलमार्ट ये भी पीछे नहीं रहेंगे, ये लोग भी बहुत बड़ी कंपनी है अमेरिका की. वॉलमार्ट बहुत ही बड़ी कंपनी है जिसने फ्लिपकार्ट को खरीद लिया है, तो ये भी अपना रिस्पॉन्स देंगे कि भाई हम भी ये गेम में है, हमको भी खेलना है ये गेम. और तो और हमारे व्यापारी बंधुओं ने खुद का एक कॉन्फेडरेशन बना के अपनी खुद की ई कॉमर्स पोर्टल खोली है, CAIT. अगर आप न्यूज में जाइए और CAIT सर्च कीजिए, कई व्यापारी कहते हैं कि भाई हम इनके साथ नहीं जाएंगे, हमको किसी और के साथ नहीं जाए, हम अपना काम खुद करेंगे, हमारा ई कॉमर्स पोर्टल रहेगा, हम उस पर रहेंगे. तो वो भी है आपके पास ऑप्शन, लेकिन आपको आना तो पड़ेगा इस पर. ऑटोमेशन और ऑफलाइन टू ऑनलाइन आना पड़ेगा, आप चाहे जल्दी आए या लेट आए, लेकिन आपको आना तो पड़ेगा. देर सवेर आप जरूर ऑनलाइन पे आ जाओगे. तो ये चेंज आएंगे. तो 2020 के बाद मेरी कल्पना में चार चेंजेस जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया वो होंगे. नंबर 1, स्पेशलिस्ट एप्स जो मैंने एक्सप्लेन कर दिया आपको, वो एक ही चीज करेंगे लेकिन बहुत बेहतरीन तरीके से. जैसे मैंने आपको बताया, सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर, छोटे बच्चे 4 से 6 महीने बच्चे का हार्ट का स्पेशलिस्ट, मतलब इतना स्पेशलाइजेशन. 2, ऑन प्रीमाइस से ऑन क्लाउड, काफी कंपनीज का मन खुल जाएगा, दिल खुल जाएगा कि चलो अब हम ऑन क्लाउड पे आते हैं और हम ये स्पेशलिस्ट ऐप, सुपर स्पेशलिस्ट ऐप का उपयोग करते हैं. जो 3, ऑटोमेशन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और एनालिटिक्स, ये रहेंगे और ये अपना योगदान करते रहेंगे टेक्नोलॉजी की इस यात्रा में, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की यात्रा में. और 4, जो बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग वेव है जो डायरेक्टली व्यापारियों को इम्पैक्ट करेगा, वो है सुपर एप्स. तो ये 4 चीज़ें होंगी और ये परिवर्तन लाएगा हम सबके जीवन शैली में और व्यापार और उद्योग करने के तरीकों में, प्रोसेसिस में. तो ये मेरी कल्पना है कि ऐसा होगा, ऐसा हो सकता है, ऐसी पॉसिबिलिटी है. अब मैं कुछ मिनट आपको ये बताना चाहूंगा कि मैं क्या कर रहा हूं अपनी कंपनी में. मेरी कंपनी का नाम है क्विक वर्क और मैं एक ऑटोमेशन कंपनी चलाता हूं. तो हमारा क्या रोल है? तो मैंने जैसे कहा, ऑटोमेशन कंपनी का काम है दर्जी का. हम ये सारी चीजें जोड़ के आपके हाथ में दे सकते हैं. तो आप देखेंगे स्क्रीन पे कि किसी के पास SAP सॉफ्टवेयर है या किसी ने टैली लगा रखा है, कोई ERP, उसको हम लेगेसी सिस्टम बोलते हैं.
फिर आपने कोई स्पेशलिस्ट ऐप्स चुन लिए कि भाई मेरे को एचआर में तो ये चाहिए, मार्केटिंग टेक्नोलॉजी में ये चाहिए, ये पसंद आ गया, मुझे फाइनेंस में ये पसंद आ गया, फिर आपने कहा मुझे एआई का भी ये ऐप चाहिए, मुझे ट्रांसलेशन ऐप चाहिए, मुझे कोई सेंटिमेंट एनालिसिस ऐप चाहिए, तो वो भी वो आ जाएगा, एनालिटिक्स चाहिए आपको, डेटा विजुअलाइजेशन चाहिए, रिपोर्टिंग ऐप्स चाहिए, सब आपको अवेलेबल है। तो ये सारे चीज़ें आपकी आपस में बात करने के लिए आपको इनको जोड़ना होगा, इंटीग्रेशन करना होगा। तो हमारी जैसी कंपनी, जैसे मेरी कंपनी है क्विक वर्क, हम ये जोड़ देते हैं, हमने प्लेटफॉर्म बना दिया, हम इसकी सिलाई कर देते हैं आपस में, तो ये एक बहुत सुंदर तरीके से आपस में बात करने लगते हैं सारी चीज़ें। और जो आपके यूज़र हैं, यूज़र कौन हो सकता है, कस्टमर हो सकता है आपकी कंपनी का, या आपके कंपनी का वेंडर हो सकता है, सप्लायर हो सकता है, या आपकी कंपनी का डिस्ट्रीब्यूटर हो सकता है, या आपकी कंपनी का चैनल सेल्स पार्टनर हो सकता है, वो कैसे इन सब सिस्टम के साथ बातचीत करेगा। तो दो तरीके, या तो ओमनी चैनल मतलब ईमेल, एसएमएस, व्हाट्सएप, फेसबुक मैसेंजर, हमने वो सॉल्व कर दिया प्रॉब्लम, आपको जो चैनल पसंद हो उससे आप ये सारे सिस्टम के साथ बहुत सेफली इंटरेक्ट कर सकते हैं। और दूसरा, जैसे मैंने कहा आपको, जो चौथा चेंज, सुपर एप्स। तो हमारी कंपनी रिलायंस जियो और फेसबुक जैसी कंपनीज के साथ काम करेगी, क्योंकि आज 5 करोड़ उद्योग या एसएमई एंटरप्राइजेस को ऑटोमेट करना, इंटीग्रेट करना, वो किसी के अकेले के बस की बात नहीं है। और मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि हम ही अकेले, हमारे जैसी और भी कंपनीज होंगी, क्योंकि ये जायंट कंपनीज है, जियो और फेसबुक बहुत ही बेहतरीन, बहुत बड़ी जायंट कंपनीज है, इनका विजन बहुत विस्तृत है। तो हमारी जैसी कंपनीज उनके साथ जुड़ेंगी, हम कहेंगे कि भाई आप हमको काम दे दो, ये व्यापारियों का इंटीग्रेशन हम लोग कर देते हैं। तो ऐसी अपॉर्चुनिटीज आप सबको भी मिलेंगी जो आईटी क्षेत्र में है, तो आप भी उसका लाभ उठा सकते हैं, और आप जिस भी कंपनी के साथ जुड़ना चाहे जुड़ सकते हैं। हम तो कोशिश करेंगे कि हम जियो और फेसबुक के साथ भी काम करें, शायद अमेजोन की, जैसे मैंने कहा कि ये फ्रीडम की बात है कि कौन हमको कितनी अच्छी टर्म्स देता है, कितनी अच्छी सुविधा देता है, हमको कैसे सक्सेसफुल बनाता है, उसके ऊपर बात होगी। तो हम इंटीग्रेशन और ऑटोमेशन करते हैं। आपको उदाहरण देता हूं मैं, देखिए अभी ये मैसेजिंग एक एनरिचमेंट टूल, मार्केटिंग टूल और CRM, ये सब अलग अलग एप्लीकेशन है, और हम लोग इसको जोड़ के, हम लोग ने ये हमारी कंपनी में हमारे इंजीनियर्स इसको हार्डली 1 घंटे में जोड़ देते हैं सारे सिस्टम्स को। तो हमने क्या किया, एक कंपनी के लिए लीड एनरिचमेंट एंड फिल्टरिंग बनाया कि कोई लीड आई उसके पास, लीड मतलब इंक्वायरी, जो हमारी साधारण भाषा में, पहले टाइम्स ऑफ इंडिया में एडवर्टाइजमेंट दी, एक फोन आ गया कि भाई आपके माल में मुझे इंटरेस्ट है, थोड़ा बताइए, तो वो इंक्वायरी, उसको अमेरिकन लोग लीड बोलते हैं। तो लीड या इंक्वायरी है, वो आ गई, तो पर उस लीड के बारे में मुझे ज़्यादा जानना है। लीड आई मेरे पास मिस्टर जॉन स्मिथ की, पर अगर मैं ऑटोमेटिक इसको सिस्टम बना दूं कि मेरे पास पहले जॉन स्मिथ का फोन आते ही सामने आ जाए, जॉन स्मिथ CEO XYZ एंटरप्राइज लिविंग इन न्यूयॉर्क, दिस इज वॉज हिज प्रीवियस बैकग्राउंड, दिस इज वॉट इज डूइंग, तो मैं बहुत एजुकेटेड वे में उसके साथ बिजनेस व्यवहार कर पाऊंगा। तो ये ऑटोमेशन हमने कर दिया है कंपनी का, वो उनकी सेल्स टीम को बहुत लाभ हुआ, क्योंकि जैसे ही वो इंक्वायरी आती है उससे पहले सेल्समैन के पास उसकी जन्म कुंडली आ जाती है कि इस आदमी की इंक्वायरी है भाई, तो उसको रिसर्च करने की आवश्यकता ही नहीं है, उसके हाथ में पहले ही उस आदमी का बायोडाटा रहता है, वो आराम से उससे बात करके वो सेल्स डील क्लोज कर पाता है। दूसरा एग्जांपल, ये हमारे एक कच्ची मित्र की कंपनी है, उनकी क्या प्रॉब्लम थी, वो बड़े बड़े एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करते हैं और उनको कई बिजनेस कार्ड मिलते हैं, तो वो कहते हैं कि भाई हम तो संभाल ही नहीं पाते, इतने बिजनेस कार्ड एक्सचेंज होते हैं, क्या आप ऑटोमेट कर सकते हो कि बिजनेस कार्ड दिया और उसको 1 सेकेंड में ही प्रपोजल चला जाए। तो हमने वो बना दिया उनके लिए मैसेजिंग, या तो वो व्हाट्सएप पे फोटो खींच के अपलोड करो, एक एनरिचमेंट टूल में जाता है, ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्निशन से पहचान लेता है, और वो CRM में चला जाता है, उनके CRM से उनको कोटेशन बन के चला जाता है। तो ये प्रैक्टिकली यूज हो चुका है, प्रोवन सिस्टम है, और 60 सेकेंड में आप विश्वास नहीं करेंगे कि एक आदमी आपके स्टॉल पे आता है एग्जीबिशन में, और इंटेलिजेंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ये पहचान करके कि कौन है और इसको क्या चीज़ की आवश्यकता हो सकती है, उसके हिसाब से उसको कोटेशन और प्रपोजल भेज देता है बिफोर इवन इमेजिन्स। तो ये एक हमने एक जर्नी बनाई, हम इसको जर्नी बोलते हैं, वर्कफ्लो की जगह ये हमारा शब्द है, क्योंकि हम सोचते हैं ये सब यात्राएं, जैसे हमारी जीवन यात्रा है, ये छोटी छोटी यात्रा है। कस्टमर ऑनबोर्डिंग विद आइडेंटिटी वेरिफिकेशन, कि कस्टमर को हम लोग लेके आए, चाहे फेसबुक मैसेंजर से आ गया, वो व्हाट्सएप से आ गया,
उसका केवाईसी कर दिया हमने, आइडेंटिटी पहचान ली उसकी, उसका वेरिफिकेशन कर दिया कि हाँ भाई इसका पैन कार्ड है, इसका आधार कार्ड है इंडिया के संदर्भ में, और पूरा वेरीफाई ऑटोमेटिकली हो जाता है और हमारे सीआरएम में चला जाता है। तो हमारे पास टाइम वेस्ट करने वाली कोई लीड्स या डेटा नहीं बनता, तो ताकि वो हमारा टाइम और हमारा जो बिजनेस का इंफॉर्मेशन सिस्टम है उसको वो नहीं करे, मतलब खराब नहीं करे, साफ सुथरा रहे और हेल्दी रहे हमारा सिस्टम, तो ये ऑटोमेट हो चुका है। अब ये एक छोटा सा वीडियो एक मिनट का, ये हम लोग हमने ये बनाया मेरे इंजीनियर्स ने कि आप दुकान खोलिए व्हाट्सएप पे, क्योंकि जैसे मैंने बताया 30 करोड़ लोग व्हाट्सएप पे हैं, तो हम ये कोशिश यही कर रहे हैं कि ये फ्री में हम दें हमारे व्यापारियों को हमारे आस पड़ोस में, क्योंकि हमारे घर में हमारे खुद के परिवारों में लोगों को रोज़मर्रा का सामान लेने के लिए लिस्ट बनानी पड़ती है, फ़ोन करना पड़ता है, लेकिन हमने ये बनाया है, अभी हम इसका प्रचार करेंगे। सिंपल एग्जांपल है, व्हाट्सएप पे आप दुकान खोलिए, मेरी दुकान ऑन व्हाट्सएप, करंट लोकेशन पूछ रहा है ताकि मेरे को आसपास की दुकानें पता चल जाए, तो मैंने करंट लोकेशन भेज दिया, लोकेशन भेजा तो इधर एक किराना शॉप मुझे आइडेंटिफाई हुई, सिलेक्ट किया मैंने, अब मैं उसका सामान, उसकी एक लिंक आ गई, मैंने क्लिक किया तो मुझे पता चला क्या क्या सामान है उसके पास, पार्ले जी है और चॉकलेट ब्राउनी है, ये सब ये सिर्फ सैंपल ही है तो इसलिए पूरा लोडेड नहीं है, बट आपको आइडिया मिल जाएगी कि ये क्या कर रहा है। ये व्हाट्सएप पे चल रहा है, मैंने अपना ऑर्डर उसको दे दिया, सबमिट हो गया ऑर्डर, अभी मुझे उसको पैसे देने हैं 72 रुपये, ये इंटीग्रेशन करके रखा है पेमेंट गेटवे से, जैसे मैंने बताया हम लोग ये इंटीग्रेशन में एक्सपर्ट है, अभी यूपीआई आईडी, वन क्लिक पेमेंट, अभी यूपीआई आईडी डालेंगे और ये 72 रुपये उस दुकानदार को तुरंत मिल जाएंगे। तो ये आपको एक उदाहरण दे दिया मैंने ऑटोमेशन का, तो अब मैं विराम लूंगा, मेरा सेशन इतना ही था, मैं फिर से एक बार जस्ट एक रिवीजन के तौर पे आपको बता दूं क्या चेंजेस मेरी कल्पना के अनुसार होंगे सन 2020 के बाद। स्पेशलिस्ट ऐप्स आएंगे, ज्यादा से ज्यादा ऐप्स ऑन क्लाउड मिलने लगेंगे सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस फॉर्मेट में, आपको बहुत चॉइसेस मिलेंगी आपका काम बेहतरीन तरीके से करने के लिए। द 3 S's ऑफ डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, ऑटोमेशन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और एनालिटिक्स, ये कहते हैं कहानी घर घर की होगी, कहानी मोबाइल मोबाइल की, कहानी व्यापार व्यापार की, हर जगह ये पहुंच जाएंगे और बहुत आसानी से आप इसका उपयोग कर पाओगे। तो बिल्कुल आशंका मत रखिए मन में कि ये आपके काम की है कि नहीं, बिल्कुल आपके काम आएगी और बिल्कुल आपके लिए सेवा करेंगी ये सारी टेक्नोलॉजीज। और चौथा जो आपके लिए बहुत जरूरी है समझना, सुपर एप्स, ये आपके लिए ये आ गया है इंडिया में और हमारे कच्ची व्यापारियों को उद्योगपतियों को इसका ध्यान रखना है और इसको इसमें पार्टिसिपेट करना है और उसको सफल बनाना है। ठीक है, अब मैं विराम लेना चाहूंगा और क्वेश्चन आंसर्स के लिए अभी मैं केतन भाई को रिक्वेस्ट करूंगा कि मुझसे क्वेश्चंस पूछना शुरू करें। मिलिंद, हेलो, यस, हाँ जी बोलिए। थैंक यू मिलिंद सर, इट वाज अ लवली सेशन, वेरी वेरी थॉटफुल इनसाइट्स यू हैव गिवन टुडे। कुछ क्वेश्चंस आए हैं फ्रॉम आवर व्यूअर्स, सो आई विल जस्ट क्विकली आस्क यू दीज क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन इज, ऑल इन वन ऐप और अ क्लस्टर स्पेशलाइज्ड ऐप, व्हिच वन डू यू रेकमेंड? सॉरी, कैन यू रिपीट द क्वेश्चन? All in one app or cluster based app, which one do you recommend? See, I don't have any preferences. I'll tell you, where is the user experience better? The technology, the backend technology, whether you architect it as a cluster or you architect it as a singular monolithic app, it does not matter. Ultimately, the end user determines what will work. If the user experience, see, look at Apple iPhone.
He brought it to one button, then he removed that button also. So where is where you are getting user? I said in my presentation, center of design is user experience. आज से आप एक बात आप लोग नोट कर ले हमेशा के लिए कि आप जो भी प्रोडक्ट या सर्विस डिजाइन करते हैं आप ये ध्यान रखिए एंड यूजर को उसका अनुभव कैसा हो रहा है एंड टू एंड यूजर एक्सपीरियंस विल डिटरमिन सक्सेसफुल प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज सो दैट्स द आंसर द आर्किटेक्चर इज इररिलेवेंट सो देयर इज अ क्वेश्चन अबाउट आरआईएल जियो डील हाउ इट विल हेल्प बट आई थिंक यू हैव ऑलरेडी कवर्ड दैट इन द प्रेजेंटेशन सो आई विल गो ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन Work from home is possible for only 10 to 12% as per Infosys. Can you please elaborate? See, every company has a different perspective about remote work or work from home. It also depends on the culture of the company and the kind of contracts they have, the software assignments they are having and they are building. When a company like Tata Consultancy Services says that I will move 95% of my workforce to work from home, and if I compare it with an Infosys, where if as per the person who has asked this question is saying that only 10 to 12% is possible, I cannot reconcile that because both are big companies. Tata Consultancy is a very big company. It has lakhs of employees. If they can move 95% of their workforce to work from home or remotely, then I would disagree with Infosys' point of view. And plus, you know, I know American companies. I know a company where the company has started only with no office. This person could be referring to companies who have got manufacturing. In those cases, yes. See, manufacturing, you cannot take machines home, right? Yes, so absolutely. It is not the right comparison. Yeah. But even there, I will add that because of IoT and remote sensors and other technologies, you will be able to get analytics on machines on your mobile phone. We are already doing some experiments that you can switch off a machine from home, from the press of a button on WhatsApp. You can send a message and your machine in Vapi and Daman will shut down. And it will protect from your entire batch of materials getting wasted. It will relay a notification to you that this error is coming. Please stop the batch. Before you communicate to your workman, supervisor, that go and switch off the machine or whatever, you can directly send a message and the machine will be shut down. At least that much of raw material will be saved. So those technologies are also coming. So I'm clubbing a couple of questions. One is cloud safe? And SaaS is a future, is what you're saying. But what about data privacy, which could be a big issue? So I mentioned in my presentation that both are important dimensions of technology, security and privacy. Privacy is around the user's need to keep his information private. Security is around the business need that nobody attacks the company's valuable information system and steals data or information and misuses it. So heavy investments go in both areas, addressing both areas, security and privacy. Since because of this COVID-19, what will happen is there will be a change in mindset and people will be able to. I think we are sorry, his line has got disconnected. He has rejoined. Just give him one moment. Okay, I think I dropped off in between. Ketan. Yeah, continue, please. Okay, so my view, what will happen is a lot of investments will go in improvising security and privacy, plus the regulators will become active. Already in Europe, we have GDPR in California, USA, state of California, we have a CCPA regulation around privacy. But this is all good. This will improve the quality. The pressure from regulators, the pressure from users, the need for privacy and IT managers for need for security will compel cloud service providers and application developers to create better and better applications and services. Okay, there are certain companies and sectors where data integrity is utmost importance, such as BFSI or IT services. They are also capital and technologically muscle incentive
and create a private infrastructure. What's your take that they would move with private cloud or private infrastructure? And also, if you can comment on the risks and the capex trade-offs between investments and data integrity for such sectors. Mr. Milind? Yeah, Mr. Milind is having some technical error. We'll wait for a minute to get the sound back from his side. Yeah, it is on now. Up again. Yeah, Ketan, can you hear me? Yes, yes. So you can keep your video off, sir, if you're dropping. You can just leave your video. There are some bandwidth issues. I'll just address on audio. Okay, I'm dropping my video. Okay, so sorry, what was the question around APEX and OPEX and private infrastructure networks, right? Yes. Okay, it all depends on the sensitivity of the information and your own risk perception about that information, that what will happen if this information leaks out to others. So then you can take a decision. For example, if there's a, let me take the example of the Defense Department, Government of India. It has Yeah, hello. Yeah, continue. Sorry for the disruption. I think we have an unstable internet connection. Okay, so that has to be done over a very, very secure, isolated private network. But for common routine operational needs, where the sensitivity of that information flowing through those systems is not that high, then you can take the benefit of going on cloud and working with the hundreds and thousands of SaaS-based applications which are available on the cloud. So it is all on your risk perception and your willingness to have the leap of. Okay, I'm not sure if I dropped out again. Yes, you did for your last sentence. Okay, let me try another internet. Let me use my phone. Looks like my internet is giving me trouble. Let me set up a hotspot while we speak. Hotspot. Do we have a hotspot? Yeah. Just give me a second. Thank you for your patience. I'm just trying to set up a better internet connection so that we can answer these questions. Meanwhile, I'll request Philip. Yeah. What is the name of the internet connection? Philip, can you just meanwhile address? Yeah. I think it was a great session by Milind, Dr. Milind. And I would request all of you to who are not yet members to come up and join the KCF membership. We are offering this membership free till December 2020. And I would urge you to be a part of KCF so that we can change my internet connection. Yeah, Dr. Milind, you're back. Yes, I'm back. I switched my internet connection. Yeah, sorry, please. For the disruption. Now you can continue, sir. Yeah, okay. So I'll just ask the next question. Yes, Ketan. Yeah, so are we not looking at the future wherein we'll be dependent on so many technologies that we'll hand over our control of our life and hands to large corporations with unknown motives?
I actually have a very opposite view. See the specialist apps. Who do you think are building the specialist apps? Not large companies. They are being built by youngsters who are driving the startups. They take one problem and they want to solve it. So in fact, it is democratization of solving problems for the benefit of the society and world. The difference here is that you will have to have some model, working model, to work with startups. I'll give an example. I went 3 years ago to a bank and I said, I want to automate some of your business processes. And the vice president of the bank said that, Milind, you are a startup. Tomorrow, you will run away. Your board will change. Your startups are like that. But what I like about you is the energy and the speed at which you can do things, which other large IT companies cannot. So I said, sir, the problem is with you. If you want to work with me, you have to create a working model. You have to learn how to engage with startups to get your stuff done. He appreciated that point and he gave me an entry. And today we are doing lakhs of rupees of business with that bank. And because of the change in mindset. So I'm not saying that you should expose everything to young startups and these specialist apps. No, that is not what I'm saying. I'm saying that this is the way the world is. This is the direction in which the world will move. You will have to do a mix, a judicious mix of, I would say stable generalist apps like, say, Google Suite. Okay, it's very stable, Gmail, Google Sheets, Google Word. But if you want specialist, super specialist apps, then you can work with some SaaS-based startups and combine both using automation companies and be able to solve your business problem. So I'm not sure if this. Okay, so there's a question that many people are fear of losing jobs thanks to automation. Okay, so what do you have suggestion for that? Jobs were lost, but new jobs were created. When mobile came, some lost, new jobs were created. I would say unsuitable for human dignity. It's like there is no great virtue in doing a repetitive, monotonous job for 40 years. And this generation, which is working lifespan is not going to do those monotonous jobs. So I don't understand what's the rationale of this argument that automation is going to come away and take jobs. Yeah, they are going to be repetitive. We have lost your voice again, sir. Ketan, can you do the vote of thanks in the meanwhile till he joins? Yes. I would like to thank Milind sir for this wonderful session today. And a lot of insights we've received today on technology, the current technology, the future technology, the opportunities that we have using these technologies. So thank you, Milind sir, for this wonderful insight. I would also like to thank Vivek and his team for continuously supporting KCF and organizing our webinars day after day, I would say, because almost every day we are on webinars. And I would like to thank our team of KCF, which is working relentlessly, trying to bring many, many people on board so that we can give quality speakers to our members. Thank you, everyone. Since Milind sir is back, I think we can again ask him to continue with the Q&A. Are you back, sir?
I think there is some bandwidth issue at Milind sir's side. Yeah, hi Ketan, I'm back. Yeah. So the next question is that what is your take on using foreign apps versus Indian apps? I really think one must assess, you know, who's the creator of the app and have a check on the permissions and access they have on your information systems. A little bit of diligence is required. And see, eventually the world is trying to create a common registry where, you know, I will put up a profile and my needs and interests, and you know that app will match that, ensure that those security and privacy concerns are met. So till that happens, one must look at an app, read through what accesses they are asking for. So I'm not saying that all is safe and good about all the applications which are out there. Some applications are malicious, they can be dangerous. But just because few apps are malicious and dangerous doesn't mean you have to close your eyes to all apps. It is just like the human society. Just because few people are bad or criminals or weird doesn't mean we stop interacting with all humans. So same way it goes for apps. Use prudence, use good judgment. Okay. So next question is, if we introduce more workforce with artificial intelligence, will people not face hardships? Of course, there will be convenience, but at a cost. Please throw some insights to this. Ketan, you'll have to repeat the question. I lost your audio for a few seconds. Okay. If we have to introduce more workforce in forms of artificial intelligence, will people not face more hardships? Of course, there will be a convenience, but at a cost. Please give some insights in this direction. I'm not sure if I understand this question. So what I'm trying to understand is that if artificial intelligence is going to overrule people's mind and this will make work easy, while it will also create a lot of hardships for people. Sorry, friends, we have been continuously losing our speaker due to low connectivity at his end. So what we would recommend is, if you have any questions, please email them to us and we will try our speaker to answer them and have them sent back to you all. Thank you very much, everyone, for attending this session. And we hope to see you all again soon in our next webinar. Thank you. Ketan, this is Milind. I just wanted to say that feel free to WhatsApp me on my number, mobile number. It's 9833943789. And I'll respond, whenever I can. But I welcome questions on WhatsApp. It's an India number, +91 98 339 43 789. Thank you so much. And sorry for this disruption. Couldn't help it. I tried two internet connections. Thank you, Kutch Corporate Forum. Thank you, Milind. Thank you, Milind. Milind. Hello. Yes, sir. Yes, Ashok bhai. Ye quick walk jab se start kiya na. 3-4 साल की जर्नी जरा शेयर करो और आज कौन सी कंपनियों में अपना सॉफ्टवेयर चल रहा है वो जरा शेयर करो सबसे ऑडियंस से.
तो अशोक भाई, क्विक वर्क मैंने 2016 में स्टार्ट की और ये कंपनी धीरे धीरे अभी मतलब सवा चार साल हो गए हमारी कंपनी को। अभी 42 लोग काम कर रहे हैं मेरे साथ, इसमें इंजीनियर्स और मार्केटियर्स की टीम है, टेक एंड बिजनेस टीम। और हम लोगों ने ऑटोमेशंस किए हैं बैंकिंग, फाइनेंशियल सर्विसेज, फार्मा और एजुकेशन स्पेस में। और येस बैंक हमारा कस्टमर है, HDFC बैंक है, फिनकेयर बैंक है, टाटा AIA इंश्योरेंस है, लूपिन फार्मा है, सिप्ला है, हाई मीडिया लैब्स है। और अभी हमको इंटरनेशनल कस्टमर्स भी मिलने लगे हैं, अपने आप इंक्वायरीज आ रही है फिलीपींस, USA, दुबई से। तो और हमारे पास जापान में पार्टनरशिप्स है, जापान में अभी हम लोग एंटर कर रहे हैं। तो हमारे पास जो जो ऑटोमेशन और इंटीग्रेशन की क्षमता है वो सबको अपने लिए उपयोगी लग रही है, इसके लिए वो हमारे साथ काम कर रहे हैं। तो इवन इन दिस कोरोना COVID-19 सिचुएशन वी आर सीइंग अ स्पर्ट ऑफ कस्टमर इंक्वायरीज एंड वी आर कीपिंग डूइंग आवर बेस्ट। माय टीम इज वर्किंग फ्रॉम होम। और हमारे समाज के किराना शॉप वाले हैं और छोटे छोटे व्यापारी, उसके लिए क्या अपन कर सकते हैं? हाँ अशोक भाई, फिर से डिस्कनेक्ट हो गया मेरे ख्याल से, थोड़ा बहुत मैं बता पाया। आई थिंक वी आर लूजिंग हिम अगेन, वी शुड एंड दिस सेशन हियर नाउ। ओके, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू, थैंक यू।